क्या आपको पता है 2 हफ्ते से ज्यादा खांसी कभी कभी सामान्य खांसी नहीं होती है, बल्कि यह एक टीबी होने की संभावना हो सकती है, जिसके साथ साथ आपके और आपके पूरे परिवार की जान को खतरा हो सकती है। आइए बताता हूँ ऐसा क्यों। दरअसल टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस यह एक बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है और यह बीमारी ज्यादातर फेफड़ों को प्रभावित करती है और यह बीमारी खांसने या छींकने से फैल सकती है, वो भी हवा के माध्यम से। इसके मुख्य लक्षण हैं जैसे लगातार खांसी, बुखार, रात को पसीना आना, भूख कम लगना और कमजोरी महसूस होना। अच्छी बात यह है कि टीबी का इलाज संभव है। अगर 2 हफ्ते तक खांसी लगातार हो रही हो तो देरी ना करें, अपने नजदीकी हॉस्पिटल में जाएं और डॉक्टर से जांच करवाएं, जिससे आपका समय पर इलाज हो जाएगा और आपके साथ साथ आपके पूरे परिवार की सुरक्षा होगी। यह जानकारी को जरूर शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना।